उस जहरीले कफ सिरप की बात करते हैं जो मध्य प्रदेश में लगातार बच्चों की जान ले रहा है। हम अपने न्यूज़ मित्रों को जहरीले कफ सिरप से सावधान करने वाली और सिस्टम से सवाल करने वाली कुंजी लगातार दिखा रहे हैं, लेकिन आज हम आपको ये बताएंगे कि कैसे मोटे मुनाफे के लालच में ये जहरीले कफ सिरप आपके घर तक पहुंचाए जाते हैं। पहले इन जहरीले कफ सिरप से जुड़ा एक जरूरी अपडेट जान लीजिए, क्योंकि कोल्ड्रिफ्ट के बाद मध्य प्रदेश में 2 और कफ सिरप हैं जिन्हें बैन कर दिया गया है। जांच रिपोर्ट के बाद जब कोल्ड्रिफ्ट को बैन किया गया तो ये लगा कि समस्या सिर्फ इसी एक कफ सिरप तक सीमित है, लेकिन अब जांच में पता चला है कि 2 और कफ सिरप हैं जिनमें खतरनाक केमिकल हैं, जिसके बाद मध्य प्रदेश में इन्हें भी बैन कर दिया गया। बच्चों की लगातार हो रही मौत के बाद कई दवाओं के सैंपल जांच के लिए भेजे गए हैं, जिनकी रिपोर्ट्स अब आ रही हैं, जिससे पता चला है कि कोल्ड्रिफ्ट के अलावा कुछ और दवाओं में खतरनाक केमिकल मौजूद थे, जिसके बाद रीलाइफ और रेस्पिरेश TR कफ सिरप पर भी प्रतिबंध लगाया गया है। ये दोनों कफ सिरप गुजरात में बनाए गए। इन दोनों कफ सिरप में भी खतरनाक केमिकल मिला है, यानी तय सीमा से ज्यादा डायएथिलीन ग्लाइकॉल यहां पर पाया गया है। डायएथिलीन ग्लाइकॉल ही वो केमिकल है जो बच्चों की मौत की वजह माना जा रहा है फिलहाल। इसीलिए आप उन तीनों कफ सिरप का नाम बहुत ध्यान से नोट कर लीजिए जिसमें ये केमिकल तय मानक से ज्यादा मिला है। सबसे पहला नाम है कोल्ड्रिफ्ट, जिसमें 48.6% डायएथिलीन ग्लाइकॉल मिला है। रीलाइफ नाम के कफ सिरप में 0.616% और रेस्पीफ्रेश TR में 1.342% डायएथिलीन ग्लाइकॉल पाया गया है। यहाँ गौर करने वाली बात यह है कि किसी भी कफ सिरप में सिर्फ 0.10% ही डायएथिलीन ग्लाइकॉल मिलाया जा सकता है। इसकी ज्यादा मात्रा जानलेवा हो सकती है, खास तौर पर छोटे बच्चों में, जैसा अब मध्य प्रदेश में हो रहा है। अब तक मध्य प्रदेश में 20 बच्चों की मौत हुई है, जिनमें से 17 बच्चे छिंदवाड़ा जिले के हैं। 20 बच्चों की जान जाने के बाद अब पूरा सिस्टम एक्शन मोड में नजर आ रहा है। छिंदवाड़ा से एक डॉक्टर को गिरफ्तार किया गया है। कोल्ड्रिफ्ट बनाने वाली कंपनी के खिलाफ FIR हुई है। बैन हुए कफ सिरप को बाजार से जब्त करने की कार्रवाई भी हो रही है।